ये चीज़ केक की रेसिपी मेरी फीड में हर जगह थी, तो सोचा ऐसा क्या है इसमें, ट्राई कर ही लिया जाए। और बिना बेकिंग के ये बना है। सबसे पहले डाइजेस्टिव बिस्किट्स को क्रश करके उसमें बटर डाल के मिक्स करेंगे। सेकंड लेयर के लिए दूध फाड़ना है, इसमें क्रीम और शुगर डाल के इसे ब्लेंड कर लेंगे और ये हो गई हमारी सेकंड लेयर रेडी। इसे फ्रिज में थोड़ी देर सेट होने रख देंगे। अब जब तक ये सेट हो रहा है तब तक रेडी करते हैं अपनी थर्ड लेयर। उसके लिए हमने लेना है मेल्टेड चॉकलेट, उसमें क्रीम डाल के मिक्स करेंगे। अब इसे 3-4 आवर्स के लिए फ्रिज में सेट होने रख देंगे या फिर ओवरनाइट भी आप रख सकते हो। मैंने सीरियसली एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये इतना अच्छा बनेगा। नेक्स्ट कौन सी वायरल रेसिपी मैं ट्राई करूँ, कमेंट्स में बताना। आई विल ट्राई इट फॉर यू। बाय।